हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं अंकित नाम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। एक तमन्ना थी जो हसरत बन गई, एक तमन्ना थी जो हसरत बन गई, कभी दोस्ती थी अब मोहब्बत बन गई। कुछ इस तरह था शामिल तुम जिंदगी में, कुछ इस तरह था शामिल तुम मेरे जिंदगी में। तुझे सोचते रहना मेरी आदत बन गई, तुझे सोचते रहना मेरी आदत बन गई।